काफ़ी ज़्यादा प्रेफर कर रहा है, जिसमें उलझन हो कम, जो है सालों साल चलें आपके और बहुत ज़्यादा प्राइस में सस्ते हों। तो इसकी कीमत की बात हम लोग यहाँ पर पहले करते हैं। जनरली मैं वीडियोस में नहीं करता हूँ, लेकिन यहाँ पर ये फ़ोन आपको लगभग 1000 से 1200 के आसपास की रेंज में देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर इसके दो वेरिएंट आते हैं और दोस्तों ये जो वेरिएंट है ये सिंगल सिम वेरिएंट है। अगर आप चाहें तो इसका डुअल सिम वेरिएंट ले सकते हैं, जो कि लगभग 200 रुपये के आसपास और महंगा पड़ सकता है, लेकिन ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा कमाल का रहता है। तो अगर आपके पास स्पेयर में कोई सिम पड़ा है या फिर आप ट्रैवल वगैरह पर जाते हैं तो इस तरीके का फ़ोन आप अपने साथ रख सकते हैं, क्योंकि किसी भी स्मार्टफोन की तुलना में ये बहुत ज़्यादा रिलायबल होते हैं। तो फिलहाल कराते हैं इसको अनबॉक्स, जानते हैं पूरी डिटेल्स। और अगर आपको ये वीडियो इंटरटेनिंग लगे तो इसे लाइक करके तो